ये देखिए वॉशिंग मशीन whirlpool, उसका टाइमर मशीन का अंदर सब कैसे हुआ है। ये देखिए जो कनेक्ट टाइप का जो लिप स्विच है, कॉन्टैक्ट लिप स्विच, ये जो गियर है ये तो खराब हो जाता है। इसका देखिए, और इसका देखिए वो यार, ये देखिए 1 2 3 4 5 6 इसके अंदर और एक 7। ये 7 कहाँ गया है? ये देखिए ये 6 तार है, अंदर काला तार आया है, काला तार इसके अंदर है। उसके अंदर ही काला तार है, ये देखिए।